لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے محترم بزرگوں دوستو عزیز ساتھیو اس وقت یہ جو ہماری مجلس ہے یہ اللہ کا بے انتہا کرم اور اللہ کا احسان ہے تکمیل قرآن پاک کے تعلق سے ہے اللہ اس مجلس کو ہم سب کے لیے خیر اور برکت کا ذریعہ بنائے جو باتیں اس مجلس کے اندر بتائی جائیں اللہ کہنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے اس وقت میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی ایک آیت پاک پڑھی ہے بس اس آیت کریمہ کی تشریح اور وضاحت آپ کے سامنے عرض کرنی ہے آیت مبارکہ کے اندر فرمایا گیا ان الذین یتلون کتاب اللہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ تم اللہ کی کتاب کی تلاوت کرو وَأَقَامُ الصَّلَاةَ نماز کو قائم کرو وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ اللہ نے جو آپ کو عطا فرمایا ہے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو فرمایا جن لوگوں نے یہ تین کام کیے اپنے آپ کو اللہ کی کتاب کی تلاوت میں لگایا نماز کو قائم کیا اور اللہ نے جو کچھ بھی دیا تھا وہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا اللہ ارشاد فرماتے یرجون تجارتا لن تبور انہوں نے یہ چیزیں اللہ کے حوالے کر کے اللہ سے ایک ایسی تجارت کی ہے جس تجارت میں ان کو کبھی گھاٹا نہیں ہو سکتا بغیر کسی نقصان کا سودا انہوں نے اللہ کے ساتھ میں کر لیا جنہوں نے یہ تین کام کیے ہم اور آپ اپنے سیدھے سادھے الفاظ کے اندر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان تین کام کا کرنے والا آدمی اللہ کے ساتھ ایک تجارت کر رہا ہے اور اللہ کے ساتھ تجارت جب ہوگی تو ظاہر سی بات ہے دھوکے وغیرہ کا تو کوئی مطلب نہیں بنتا اللہ فرما رہے ہیں دھوکا تو ہوگا ہی نہیں لیکن ساتھ ساتھ میں نفع بھی یقینی ہے اگر کسی بندے نے یہ تجارت کی ایسا ہو نہیں سکتا کہ اسے نفع نہ حاصل ہو اگر ان تین کاموں کی تجارت اللہ کے ساتھ کر لی جائے یہ تین کام ہیں پہلا کام کیا بتایا قرآن کی تلاوت آواز ہی نہیں آ رہی آپ کی سب بولیے کیا بتایا قرآن کی تلاوت دوسرا کام بتایا نماز کو قائم کرنا
और तीसरा काम बताया अल्लाह के रास्ते में खर्च करना। ये तीन काम करने वाला आदमी अल्लाह ने कहा ये ऐसा है जैसे कि ये अल्लाह के साथ क्या कर रहा है, तिजारत कर रहा है। और जो आदमी अल्लाह के साथ तिजारत करे उसको अल्लाह से नुकसान हो सकता है या नहीं, मुमकिन नहीं, 100% फायदा है। ये ऐसा बिजनेस है जिसमें इन्वेस्टमेंट आप आंख बंद करके कर दीजिए, कभी नुकसान का कोई खतरा नहीं। वरना हर जगह पे ये खतरा कि यहां हमने माल लगाया पता नहीं रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। अल्लाह ने फरमाया बंदो इन तीन जगह पे अपने आप को लगाना, इन तीन जगह पे अपने आप को खर्च करना, अपनी जिंदगी, अपना वक्त, अपनी जान, अपना माल इन तीन जगहों के एतबार से लगाना, तुम्हें कभी नुकसान हो ही नहीं सकता। तो तीन काम है ये करने वाले। अब इनकी मैं वजाहत करूंगा कि ये तीनों काम क्या है और हमें और आपको अपनी जिंदगी में इन तीनों को लाना कैसे, कैसे हम और आप अपनी जिंदगी में इन तीनों कामों को अप्लाई करेंगे। आइए पहली चीज, सबसे पहली चीज क्या थी, आप बोलते नहीं है सब। हाँ, पहली चीज क्या है, कुरान की तिलावत, तिलावत है कुरान। फरमाया कि इन्नल लदीन यतलूना किताब अल्लाह, अल्लाह की किताब की तिलावत करो। यहां पर हमें और आपको समझना यह है कि अल्लाह की किताब की तिलावत का मतलब क्या है। देखिए सबसे पहली चीज यह है कि कुरान पाक के पढ़ने का सही तरीका सीखना। तरतीब से अर्ज कर रहा हूं कि अल्लाह की किताब की जो तिलावत का ऑर्डर हमें मिला है उस पर हम अमल कैसे करेंगे, उसका एक आसान सा तरीका मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले अल्लाह की किताब को पढ़ने का तरीका सीखें, पढ़ा कैसे जाएगा इसे। और पढ़ने का तरीके का क्या मतलब है, पढ़ने के तरीके का मतलब यह है कि सही तौर पर कुरान पाक को हुरूफ की अदायगी के साथ में पढ़ना यह हर मुसलमान पे लाजिम और फर्ज है। हुरूफ की अदायगी के साथ लाजिम है ये। अगर अल्लाह ना करे हमने और आपने वैसे ही कुरान पाक पढ़ा, घर में बड़ी बूढ़ी औरतों से पढ़ लिया और वही कुरान हमारा और आपका चल रहा है और ना हुरूफ की अदायगी हो रही है ना कोई मामला है, तो पता है कुरान के इस नौयत पे क्या हुक्म लगाया गया। हदीस मुबारक में मेरे नबी ने फरमाया रुब कारी यकरउल कुरान वल कुरानु यलाना। बहुत सारे आदमी दुनिया में ऐसे हैं जो कुरान पढ़ते हैं लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया जितना जितना वो कुरान पढ़ते हैं कुरान उन पर उतनी ज्यादा लानत भेजता है। वो कुरान पाक की तिलावत करते चले जाएंगे और कुरान का एक एक हर्फ उन पर लानत करेगा कि ये मलून और मर्दूद मेरा कैसा मजाक उड़ा रहा है। ये क्यों नौयत पैदा हो रही है कि हम और आप सही माना में कुरान की तिलावत नहीं करते। आप जब ड्राइविंग सीख करके बाइक या कार चलाएंगे तो आप भी राहत से रहेंगे, दूसरे भी सुकून से चलेंगे। और अगर कोई अनाड़ी रोड पे गाड़ी लेकर के आ जाए तो अब जितने चलने वाले दूसरे गाड़ी वाले होते हैं वो उसे गालियां दिया करते। आपने सबने सुनी होंगी वो सब, वो अल्फाज हमें पता है लोग क्या क्या कहते। अगर कोई उल्टी सीधी गाड़ी चला रहा हूं, उल्टी सीधी गाड़ी चलाने वाले को गाड़ी चलाने वाले अगर गालियां देते हैं, हम अल्लाह की किताब को अगर उल्टा सीधा पढ़ेंगे तो अल्लाह की किताब हमें लानत नहीं भेजेगी तो और क्या होगा। हमने और आपने, आप गौर फरमाएं कि अपनी जिंदगी में हर चीज के लिए हमने वक्त निकाला है, हर काम के लिए हमने वक्त निकाला है, लेकिन अगर जायजा लें हम में 80% वो अफराद है जिन्होंने कुरान को सीखने के लिए कोई वक्त नहीं निकाला, कोई वक्त नहीं। हम सुबह से लेकर के शाम तक
सुबह से लेकर के शाम तक जितना टाइम बैतुल खला में गुजारते हैं, मेरे प्यारो मिसाल तो बहुत अजीब और गरीब है लेकिन समझाने के लिए मैं ये दिया करता हूँ, जितना टाइम हमने टॉयलेट के अंदर गुजारा है हमने उतना वक्त भी रोजाना कुरान को सीखने पे नहीं लगाया, उतना सभी वक्त नहीं लग रहा हमारा। जिस काम को हम सबसे गलत समझते हैं, जिससे हमें घिन महसूस होती है, जिस काम के करने से हम बचते हैं, उस काम में भी जितना वक्त लगता है कुरान की तिलावत में उसका आधा भी वक्त नहीं लग रहा हमारा कुरान सीखने के ऊपर। किसी बड़ी उम्र वाले से कहो कि भाई कुरान पाक को सीख लो, ये दोहरानी कायदा लो और अलिफ बा तासा की मशक कर लो, कहता है अजी बच्चों के साथ बैठ करके मुझे दोहरानी कायदा पढ़ने में शर्म आती। मेरे भाई बच्चे ज्यादा से ज्यादा हंस लेंगे और क्या करेंगे, लेकिन प्यारों कुरान की लानत से हमारी हिफाजत हो जाएगी। कुरान की लानत ज्यादा खतरनाक है, बच्चों का हंसना इतना खतरनाक नहीं है हमारे लिए। कुरान की लानत से तो कम अज कम बचें। हमारे घरों के अंदर कुरान पाक पढ़ा जा रहा है, औरतें पढ़ रही हैं, सारे अफराद पढ़ लें, न जाने कितने अफराद मेरे पास आते हैं कि मुफ्ती साहब ये परेशानी ये परेशानी। मैं कहता हूं आप रोजाना इतनी आयात को पढ़ा कीजिए, इसकी तिलावत का मामूल बनाइए। कुछ वक्त के बाद आके कहते हैं अब भी हालात वही है, हालात सुधर नहीं रहे। मैं कहता जरा दो चार आयतें सुनाना मुझे कुरान पाक की। अल्लाह मेरे प्यारों उनकी सुन करके आयतें समझ में आता है कि ये तो और मुसीबतों में गिरफ्तार होंगे, निकल कैसे सकते हैं इस तिलावत से, कैसे निकलेंगे इस तिलावत से। किसी हर्फ का नहीं पता, किसी कायदे का नहीं पता। अरे कवाइद गुन्ना इख्फा ना भी हो तब भी कम अज कम इतना तो हो कि अलीफ से लेकर के या तक तमाम हुरूफ सही अदा हो जाए हमारे। ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी गलतियां मैंने दसियों जगह ये बातें मिसाल के अंदर पेश की, आपने भी सुनी होंगी, फिर से जहन में रखें कि जरा सी हुरूफ की अदायगी और माना कहीं से कहीं पहुंच जाते। ये अंग्रेजी या हिंदी जबान नहीं है, अरबी जबान, कि हम कुछ भी अदा कर दे चल जाएगा। अगर जरा सा भी लहजा बदला, अंदाज बदला, माना कहीं से कहीं चले जाते। हम मिसाल के तौर पे नमाज पढ़ रहे हैं, हमारा अत्तहियात में बैठे, अत्तहियात में बैठने के बाद दुरूद पाक पढ़ने का मरहला आ रहा है। अब दुरूद पढ़ रहे हैं अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, ये चल रहा है हमारे यहां पर। अब यहां पर अल्लाहुम्म के बाद जो ये सल्ली आता है, यहां पे लाम से पहले स्वाद है, लेकिन जब नॉर्मली इसको पढ़ते हैं लोग तो सीन और स्वाद इसमें फर्क नहीं होता, एक ही तरह पढ़ देते हैं सबको, एक ही आवाज में बिल्कुल एक ही टोन होती है पढ़ने की, सीन को भी और स्वाद को भी। देखिए अंग्रेजी जबान बड़ी गरीब जबान है, इसके पास अल्फाज नहीं है, हिंदी भी ऐसे ही है, लेकिन अरबी बड़ी नाजुक है। आवाज जरा सी मोटी करो तो लफ्ज बदल जाता है, बारीक करो तो लफ्ज बदल जाता है। स्वाद हो या सीन हो, इंग्लिश में अगर आप उसको लिखेंगे तो दोनों एस से आएंगे, ऐसा आएगा उस दोनों के लिए, लेकिन अरबी में मोटा पढ़ना है तो स्वाद, बारीक पढ़ना है तो सीन। अब यहां पर लाम से पहले स्वाद है, सीन नहीं। अब क्या पढ़ा जा रहा है हमारे यहां, अल्लाहुम्मा सल्ली, ये तो सीन अदा हुआ, स्वाद नहीं अदा हुआ। और स्वाद के लिए अल्लाहुम्मा सल्ली, इसकी आवाज अलग होगी, अदायगी अलग अंदाज में, अल्लाहुम्मा सल्ली, ये सीन हो गया। और हम इसी तरह से चल रहे। अगर आप नमाज में ना इस तरह से गौर करें हुरूफ की अदायगी पे, दिमाग कहीं और जाने ही नहीं है। लोग बड़ी शिकायत करते कि नमाज में दिल नहीं लगता, दिमाग इधर उधर जाता है। आप अल्फाज पे गौर करो को कौन सा होंठ से निकलना है, कौन सा कहां से निकलना है, कभी भी दिमाग इधर उधर नहीं जाएगा, इन्हीं में उलझा रहेगा। अब नॉर्मली पढ़ा जा रहा है, अब देखिए फर्क कितना बड़ा पड़ा।
अगर कोई आदमी यहां पर दुरूद पाक पढ़ने में अल्लाहुम्मा सल्ली स्वाद पढ़ता है, इसके माना होते हैं, इसके मीनिंग है ए अल्लाह रहमत नाजिल फरमा हुजूर पर, ये माना है इसके दुरूद पाक के। लेकिन अगर आपने यहां पे स्वाद हटा के सीन पढ़ दिया अल्लाहुम्मा सल्ली पढ़ दिया, अब पता है माना क्या हो जाएंगे, मेरी हिम्मत नहीं होती कि मैं वो माना बताऊं, लेकिन लोगों को समझाने के लिए बताना पड़ता है। अब इसके माना हो जाएंगे ए अल्लाह तलवार खींच ले हुजूर पर। ये सिर्फ किस चीज से फर्क पड़ा, यहां नमाज का नहीं ईमान का मसला फंस गया कि आदमी नाउज़ुबिल्लाह कहीं ईमान से ना निकल जाए ये जुमला कहकर। नमाज तो होना ना होना दूर की बात, यहां पे ईमान का खतरा है कि अल्लाह ना करे कहीं ईमान ही खत्म ना हो जाए जो आदमी ऐसा जुमला कह रहा है। और फर्क क्या पड़ा है, कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, खाली आवाज में स्वाद की जगह सीन का लहजा आया, माना खराब हो गए, नमाज तो क्या कबूल होगी, ईमानी खतरे में पड़ गए। और हम और आप पढ़ करके ये सोच रहे हैं कि नमाज के हमने नमाज पढ़ ली अब हमें बड़े दर्जात हासिल होंगे, लेकिन मेरे भाई अगर इस दर्जे की नमाज हमने पढ़ी है तो फिर तो नमाज ही नहीं कबूल हुई तो दर्जात क्या मिलेंगे ना। शर्माया ना करें आप, कम से कम रोजाना मेरे भाई मैं इल्तिजा करता हूं आप तमाम हजरात से, दरखास्त है चाहे आपकी उम्र 9 साल से 90 साल कितनी भी हो, लेकिन किसी एक सही कुरान पाक के पढ़ने वाले से एक मरतबा नूरानी कायदा हमें जरूर पढ़ लेना चाहिए कि हमारे हुरूफ सही लहजे के साथ अदा हो रहे हैं या नहीं हो रहे, ये जरूर चेक करा लेना चाहिए। वरना मेरे प्यारों न जाने कितनी सैकड़ों गलतियां हैं जो हमारी नमाजों में हो रही। इसी तरह दुरूद पाक में अभी 3-4 दिन पहले एक साहब ने अजीब बात बताई, मुझे तो पता भी नहीं थी, कहने लगे मुफ्ती साहब दुरूद पाक के अंदर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद, तो ये मुहम्मद के बाद जो व अला है लोग इसको पढ़ते हैं व अला व अला, ये वाला नहीं है, वाव के ऊपर जबर अलग है, आइन के ऊपर जबर अलग है, वाव अलग पढ़ा जाएगा, आइन का जबर अलग पढ़ा जाएगा, वाला पढ़ा जाएगा, वाला नहीं पढ़ा जाएगा, माना खराब हो जाएंगे उसमें, फर्क समझ में आ रहा है ना। और फिर उसके बाद मैंने काफी लोग जो मेरे पास आए मैंने उनसे कहा कि जरा आप दुरूद पाक सुनाना, उन्होंने सुनाई तो वही वाला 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 अली मोहम्मद वाला चल रहा है, वाला नहीं बल्कि व आला, आइन के ऊपर अलग से जबर है, हम उसको वाव के साथ में जोड़ देते। ये छोटी छोटी सी गलतियां हो रही हैं, लेकिन फर्क क्या पड़ेगा, हमारी नमाजें ही खदा खराब हो रही है, नमाजें खराब हो रही है, जब नमाजों की नऊज़ु बिल्लाह ये कैफियत होगी तो बरकत कहां से आने वाली है। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ने फरमाया कि नमाज पढ़ो, ये नमाज आपको गलत कामों से रोकेगी, लेकिन जब नमाज अदा हो तब तो रोकेगी, और अगर वो हो ही नहीं रही तो हमें गलत कामों से क्या रोक लेगी। इसलिए बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि पक्के नमाजी हैं लेकिन खुराफाती भी पक्के हैं, नमाजें भी सारी चल रही हैं और नालायकियां भी सारी चल रही हैं। कभी कभी आदमी सोचता कि यार इनकी नमाज इनको बुराइयों से क्यों नहीं रोकती, ये परेशानियां हैं हमारी नमाजों में जिसकी वजह से नमाज की वो कैफियत आ ही नहीं रही जो कैफियत नमाज की हमें गलत कामों से रोक सके। यतलूना किताब अल्लाह, मेरे मुसलमान भाइयों अल्लाह की किताब की तिलावत करना यह हम सब की जिम्मेदारी है, और अल्लाह की किताब की तिलावत का सबसे पहला कदम और फर्स्ट स्टेप यह है कि हम कुरान पाक को सही हुरूफ की अदायगी के साथ में सीखें, मश करें उसकी बाकायदा किसी के पास जाकर, थोड़ा सा अपना वक्त लगाएं किसी आलिम के पास, हाफिज के पास, कारी के पास,
जो सही अंदाज के अंदर कुरान की तिलावत करता हो उससे अपने कुरान सही करा लेना चाहिए। नूरानी कायदा पढ़ने में मेरे भाई ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, आपको मुश्किल से एक महीना लगेगा, एक महीना। लेकिन अल्लाह ने चाहा, मैं ये नहीं कह रहा पूरा कुरान, सिर्फ अगर आदमी नूरानी कायदा भी सही अंदाज में पढ़ ले तो कुरान पाक में खुद बखुद उसकी तिलावत सही हो जाती है, फिर खुद बखुद आप सही अंदाज में तिलावत करने लगेंगे। इसलिए सब आज के हमारे दर्स में सबसे पहले ये इरादा करें कि हम सब इंशाल्लाह सुन्नत के मुताबिक कुरान सीखने की मशक करेंगे, पहली चीज। और वजह मैंने बता दी आपको, बिल्कुल आराम से ये बात समझा दी है कि जब तक हम सुन्नत के मुताबिक ना पढ़े, हुरूफ की सही अदायगी के साथ में ना पढ़े, उस वक्त तक कुरान के पढ़ने से कुछ फायदा नहीं होने वाला, अलावा इसके कि वो कुरान और हमारे ऊपर लानत भेजना चला जाएगा। रोजाना सिर्फ 15 मिनट आप निकालिए और यकीन जानिए एक महीना अगर हमने और आपने 15 मिनट पाबंदी से निकाल लिए, हमारे हुरूफ और कुरान की तिलावत सही हो सकती है। क्या जा रहा है भला हमारा और आपका इतने वक्त में। तो फरमाया गया इन्नल्लदीना यतलूना किताबल्लाह, अल्लाह की किताब की तिलावत करना ये मुसलमान की जिम्मेदारी है। और अल्लाह की किताब की तिलावत का पहला कदम बताया सुन्नत के मुताबिक तिलावत की मशक करना, नंबर दो। दूसरी बात, आपकी तिलावत की सुन्नत के मुताबिक मशक हो गई और अल्लाह ने आपको कुरान पाक सुन्नत के मुताबिक पढ़ना सिखा दिया, तो अब ये नहीं करना कि बस हमने सीख लिया बस बंद करके रख लिया। बहुत सारे अफराद माशाल्लाह ऐसे भी होंगे जिन्हें कुरान सुन्नत के मुताबिक आता है, कुरान सुन्नत के मुताबिक तिलावत करना आता है। अब उनके लिए ऑर्डर ये है कि रोजाना रूटीन बना के कुरान पाक की तिलावत का मामूल बना ले, अमल में दाखिल करें तिलावत कुरान पाक को। अब आप कहेंगे कि कितना पढ़ूं, कोई आलिम बता देता है कि 3 पारे पढ़िए रोजाना, कोई बताता है कुछ, कोई बताता है कुछ, आप घबरा जाते हैं। मुझे पता है आप बहुत बिजी हैं सारे के सारे, मैं आपको बहुत आसान तरीका बता रहा हूं। अल्लाह ने चाहा अगर आपने इसके मुताबिक अमल किया, तिलावत कुरान पाबंदी के साथ में होगी। क्या करें रोजाना, रोजाना कुरान पाक की तिलावत करने के लिए शुरू में अपना मामूल बना ले सिर्फ पाव पारे के पढ़ने का, रूबा पारा, पाव पारा, एक पारा 4 हिस्सों में तकसीम होकर के उसका चौथाई। पाव पारे के अंदर कितने रुकू होते हैं, आमतौर से 3 रुकू 4 रुकू, 4 के आसपास रुकू होते हैं, 3 या 4 रुकू। और 3 और 4 रुकू के पढ़ने में आपका जो वक्त लगेगा वो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट लगेगा, बहुत आराम से अगर आपने पढ़ा। और कोई अगर सुपर फास्ट पढ़ेगा वो 10 मिनट में तो पारा ही निपटा देगा, कुछ लोगों की स्पीड माशाल्लाह बहुत तेज होती, वो वाली नहीं करनी, क्या भाग दौड़ करनी इतनी ज्यादा, आराम आराम से आप 10 मिनट में 4 रुकू पढ़ लें। रोजाना पाव पारा पढ़ने का मामूल बना लें, सिर्फ 10 मिनट लगेंगे और देखें तबीयत पे कोई जोर भी नहीं पड़ेगा, पता भी नहीं लगेगा आपको। लेकिन अल्लाह ने चाहा हर चौथे दिन आपका एक पारा खत्म हो जाएगा और इसी तरह करते करते महीनों के अंदर और कुछ अय्याम के अंदर हमारे सिलसिले बढ़ते चले जाएंगे। और मेरे भाई पता है ये तो कुरान हाथ में उठाने की देर है, जिस दिन हाथ में आया तो पाव पारे पे तो प्यास लगनी शुरू होगी, क्या यार और पढ़ूं अभी से, उठने की देर है बस हाथ में। जिस दिन आपने कुरान उठा लिया हाथ में, पाव पारा पढ़ने के बाद ये नहीं करेगा दिल के बंद करके रख दे, दिल करेगा यार अब तो मजा आना शुरू हुआ है, अब जरा तिलावत। लेकिन ये पाव पारे का नुस्खा मैं क्यों बता रहा हूं, या आप अपने दिल को बहलाना,
आपका दिल करेगा नमाज पढ़ने के बाद में फजर की कि यार जरा सर्दी हो रही है, गरम गरम रजाई दिख रही है, लाओ खट से अंदर चला जाता हूँ, उठूंगा 9 बजे सो करके। दिल ये करेगा आपका, लेकिन आप अपने दिल को थोड़े से बहलाइए फुसलाइए, अरे यार नमाज पढ़ ली। और मुफ्ती साहब रात बता रहे थे कि बस 4 रुकू पढ़ लेना। 4 रुकू में क्या जा रहा पढ़ने में, 10 मिनट का काम है। चल हिम्मत कर ले, 4 रुकू और पढ़ ले। दिल को बहलाना, ये दिल जो है ना हमारे साथ में ये बहुत शातिर है। शैतान इतना गुरु नहीं है जितना गुरु ये दिल है, वरना बेचारा शैतान तो रमजान में जेल में पड़ा होता है, लेकिन फिर भी हमारी खुराफात नहीं छोड़ती क्योंकि ये साथ में लगा रहता है, दिल लगा हुआ है साथ में। अपने दिल को बहलाने की आदत डालें, दिल को समझाने की आदत डालें। आप कहेंगे यार कुछ नहीं जा रहा, 10 मिनट का काम है, उठा के 4 रुकू पढ़ के फौरन बंद कर दूंगा। आप ये सोच के उठा लीजिए और उठा करके 4 रुकू पढ़िए और फिर बंद करके रखिए। मेरे मुसलमान भाई, अगर आप 4 से ज्यादा कभी नहीं पढ़ेंगे, 4 ही रुकू पढ़ते रहेंगे, तब भी अल्लाह ने चाहा ना होने से ये थोड़ा सा होना बहुत बेहतर रहेगा, बहुत बेहतर। लेकिन ये अहद कर लीजिए कि जिस दिन मेरी 4 रुकू की तिलावत नहीं हुई उस दिन मैं सोऊंगा नहीं, चाहे रात का 1 बज गया हो, लेकिन ये 4 रुकू पढ़ के ही सोने, फिर देखे जिंदगी में तिलावत का मजा कैसा आना शुरू होगा। ये अहद कर लें कि 4 रुकू पढ़े बगैर मैं सोने ही नहीं, पढ़ के सोऊंगा 4 रुकू। मसल मशहूर है ना, कतरा कतरा दरिया शवद, एक ही कतरा गिरता है पूरा दरिया बन जाता है। इंशाल्लाह ये 4 रुकू न जाने साल में कितने कुरान हमारे खत्म करा देंगे। और हम लोगों का कुरान की तिलावत का मामूल पता ही क्यों रह जाता है, ये सोचते हैं जब उठाएंगे तो 2-4 पारे इकट्ठे ही बढ़ेंगे, अब इतना टाइम निकल नहीं पाता। इस चक्कर में हमारी तिलावत कुरान रोजाना छूट रही है। लेकिन आप सब इरादा कर लें इंशाल्लाह कि कल सुबह से जो हमारा मामूल शुरू होगा, अब इंशाल्लाह मरते दम तक ये 4 रुकू नागा नहीं होने। देखना कितना कमजोर सा इंशाल्लाह गया है। हाँ इंशाल्लाह, ये अल्लाह की किताब का हक है मेरे प्यारे, अल्लाह के कुरान का हक हमें और आपको। आप जरा सोचें कि हमें जाकर के आखिरत में भी तो हिसाब किताब देना है, वहां पे इतने बड़े बड़े अकाबीर और सहाबा और बुजुर्गान दीन खड़े होंगे और वहां हम भी पेश हो रहे होंगे। उन हजरात का मामूल क्या था, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह, आप सब ने नाम सुना होगा, सब हजरात वाकिफ है उनके नाम से। रमजानुल मुबारक में, ये रमजान की बात बता रहा हूं आपको, रमजानुल मुबारक में मामूल था 1 कुरान सुबह सहरी के बाद नमाज से फजर पढ़ करके शुरू करते थे और रात को तरावी तक कुरान मुकम्मल फरमा देते थे। रात में तरावी के बाद कुरान शुरू फरमाते थे और सुबह में सहरी तक खत्म करते थे। 1 कुरान दिन में, 1 कुरान रात में, 1 महीने में 60 कुरान मुकम्मल फरमा देते। मैं ये नहीं कहता कि हम और आप उस नक्शे कदम पे चले वरना दिमाग में खुश्की आ जाएगी। अब हमारे बदन की कैफियत ऐसी नहीं कि हम वो सब कर सके, वो तो कई कई रात लगातार जाग लेते थे और यहां अगर जाग लिए तो फिर तो घूमे फिरेंगे सब इधर से उधर, वो ना करें। लेकिन वो हजरात अगर इतना कर रहे हैं तो हम रोजाना 24 घंटे में 4 रुकू तो पढ़े कम से कम। अल्लाह ने चाहा जब कुरान की तिलावत का शौक पैदा होगा और दिल से कुरान पाक हमारे जुड़ जाएगा तो फिर कुछ लिमिट नहीं रहेगी, फिर कितना पढ़ेगा ये बंदा जानता है और अल्लाह जानता है। सबसे पहले कुरान पाक का हक यह है आप उसे सही सीखें,
उसकी मश करें सीखने की, और दूसरा हक यह है कि फिर कुरान पाक की रोजाना तिलावत का मामूल बनाए। गर्मी हो, सर्दी हो, बरसात हो, परेशानी हो, खुशी हो या गमी का मौका हो, किसी मौके पे ये चार रुकू हमारे नागनीम होने चाहिए इंशाअल्लाह। इन्नल लदीना यतलूना किताब अल्लाह, अल्लाह इरशाद फरमा रहे हैं अल्लाह से सौदा कर लो, अल्लाह से तिजारत एक बिजनेस अल्लाह के साथ शुरू कर लो, और बिजनेस में सबसे पहला ऑफर अल्लाह ने दिया है कि अल्लाह की किताब की तिलावत शुरू कर दो। ये पहली चीज है अल्लाह की किताब की तिलावत। फिर किताबुल्लाह के ताल्लुक से ये दो बातें तो सबके लिए हैं, एक तीसरी बात तमाम लोग इस बात को याद रखना और समझना, खास तौर से जो माशाल्लाह साहिब औलाद हैं वो हजरत, तमाम लोग इस बात का एहतमाम करें कि अल्लाह ने अगर हमें औलाद दी है तो कम अज कम हमारे घर के अंदर एक बच्चा हाफिज कुरान जरूर होना चाहिए। हाफिज कुरान हर घर के अंदर जरूरत कैसी होती है अभी आप देख चुके हैं इसी रमजान में, कितनी जरूरत पड़ जाती है, ये तो अभी हमने देखा, जरा सा यहां पे हालात खराब हुए हमने देखा हाफिज की कैसी कदर हुई, और जिस दिन सबसे ज्यादा हालात खराब होंगे यानी कियामत और मैदान महशर के दिन, उस दिन देखना हुफाज की कैसी कदर होगी। अभी ढूंढते फिर रहे थे सारे कि इस घर में हाफिज मिल जाए, इस घर में हाफिज मिल जाए, पड़ोस में हाफिज मिल जाए, उस दिन सारे मोहल्ले वाले ढूंढते फिरेंगे कि काश कोई हाफिज हमारे सर पे हाथ रख दे कि या अल्लाह ये मेरे डिपार्टमेंट का आदमी है, उस दिन हमारा काम उसके हाथ रखने से बन जाएगा। अभी तो कुछ भी नहीं जरूरत, ये जरूरत उस जरूरत के मुकाबले में कुछ भी नहीं जो जरूरत मैदान महशर के अंदर इन हुफ्फाज की पड़ने वाली। हर घर के अंदर जरूरत है हाफिज कुरान की, अपनी औलाद में अपने घर के अंदर एक बच्चे को हाफिज कुरान जरूर बनाए। और जब इंतखाब करें बच्चों में, बाद लोग बेचारे करते भी हैं इरादा, मान लीजिए तीन बेटे हैं किसी के पास और वो इरादा करता है कि हाफिज बनाऊंगा, तो शोहर बीवी बैठ के मालूम है क्या मशवरा करते हैं, इनमें सबसे बावला कौन है, ये कहते हैं कि इनमें जायजा लो, दोनों शोहर बीवी कहते हैं इनमें ये जायजा लो, इनमें सबसे कम दिमाग किसका, बीवी कहेगी इसका, ये जो दूसरे नंबर का, इसको कल से हाफिज जी के पास छोड़ कर आऊंगा, ये बनेगा हाफिज, उस बावले को क्यों हाफिज बनाने के लिए ला रहे, उसको ला रहे हाफिज बनवाने, और फिर डेढ़ साल के बाद हाफिज नहीं बना तो मालूम है जाने के बाद कहते अजी हाफिज जी कुछ कर ही नहीं आपने, जब वहां दिमाग था ही नहीं, उसमें भेजा था ही नहीं, तो वो हाफिज जी कहां से उतार देते, कोई हाफिज जी के पास दिमाग की फैक्ट्री, डॉक्टर है हाफिज जी। जब इंतखाब करने का मरहला है मेरे प्यारो, ये वो असलियत बताइए जो घरों में है हमारे, जो बच्चा स्कूल ना पढ़े कहीं ना पढ़े हर तरफ से नाक में दम कर दे, तब सोचते हैं कि लाओ इसको हाफिज जी के हवाले करके आते हैं, वहीं सीधा होगा, अभी वो पढ़ाएंगे इसे। भाई वो हाफिज जी हैं, वो कोई जादूगर थोड़े ही हैं, इसे सीधा करके रख देंगे दम मार के। जब आपका इंतखाब करने का मरहला है कि मुझे एक बच्चे को हाफिज बनाना है, ये मशवरा किया करें इनमें सबसे बेस्ट माइंड किसका है, सबसे तेज दिमाग किसका है, उसे हाफिज कुरान बनाएंगे। स्कूल में क्या करना है, स्कूल की पढ़ाई मेरे मुसलमान भाई, मैं आपको हर लाइन से अल्लाह के फजल से तजर्बा है, मुझे अंग्रेजी की भी पूरी वाकिफियत है और अरबी की भी पूरी वाकिफियत है, लेकिन एक बात मैं बताता हूँ, पूरा इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स सीखने में जितनी मेहनत पड़ती है उतनी मेहनत एक हाफिज को सिर्फ एक पारे के हिफ्ज करने में पड़ जाती है। वो पूरा
स्पीकिंग कोर्स इतना भारी नहीं पड़ता मेरे प्यारों, जितना एक बारे का हिफ्ज करना भारी पड़ता है। और हम और आप सोचते हैं कि यहां किसी को भी लाके बिठा दो हाफिज बन जाए। वहां पे एक से एक बड़ा कम अकल चल सकता है, लेकिन अल्लाह का कलाम जिसे अपने सीने के अंदर उतारना है, वैसे तो अल्लाह के फजल की बात है, अल्लाह जिस पे फजल फरमा दे वो चाहे कितना ही कम अकल हो वो कर लेगा। लेकिन हमें इंतखाब बेहतरीन का करना चाहिए ताकि वो कौम के लिए एक नमूना भी बन सके, एक पैगाम बन सके। बड़ी मेहनत का काम है ये 30 पारे। मैं दुनिया को खुला कहा करता हूं कि इस्लाम के बरहक होने की सबसे बड़ी दलील यह है कि एक किताब तुम लेकर के आ जाओ पूरी दुनिया की, 30 पारे तो बहुत दूर की बात, 30 पेज की अगर कोई किताब है, आदमी शुरू से लेकर आखिर तक एक एक जबर जेर पेश के साथ कभी नहीं सुना सकता। रटते रहो जिंदगी भर, एक किताब चाहे किसी भी जबान की हो याद नहीं हो सकती। इंग्लिश और हिंदी की बात अलग है, उर्दू की भी किताबें याद नहीं हो सकती, लेकिन अल्लाह ने यह करिश्मा सिर्फ कुरान के अंदर रखा है कि अलिफ लाम मीम से लेकर मिनल जिन्नति वन नास तक जबर जेर पेश एक तरह से 6666 आयतें अल्लाह उस हाफिज के दिल में उतार देते हैं। ये बहुत बड़ा अल्लाह का कलाम का मौजिजा है ये जो अल्लाह ने हमें और आपको अता फरमा रखा। एक बच्चे का इंतखाब करें अपने घरों के अंदर, उसको हिफ्ज़े कुरान के लिए खालिस करें, कोई और जिम्मेदारी ना हो, कोई और दिमाग पे टेंशन ना हो, बेटा सिर्फ तुझे कुरान पाक के ऊपर मेहनत करनी है। आपको उसे डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, जो कुछ भी आपको बनाना है आप बनाओ मेरे प्यारो, लेकिन खुदा के वास्ते उसे पहले हाफिज कुरान बना दो फिर डॉक्टर भी बना दो। देखिए कितना मजा आएगा, डॉक्टर भी होगा हाफिज कुरान भी होगा, चेहरे पे दाढ़ी भी होगी, रमजान में मुसल्ले के ऊपर भी खड़ा होगा और कौम को कुरान भी सुनाएगा, इलाज भी करेगा, उसका मजा देखें क्या होगा। लेकिन पहले हिफ्ज कुरान, और क्या जरूरत लगेगी इसकी, फिर जब मैदान मैशर होगा ना, जब मैदान मैशर होगा वहां पे जाकर के, अब लोग आते कहते अजी वहां पे याद रखना मैदान मैशर में, कौन किसको याद रखेगा। अपने घरों के अंदर एक हाफिज बना ले ताकि अपनी औलाद तो कम से कम अपने माँ बाप और भाई बहन को याद रखे। अल्लाह खुला इख्तियार देंगे, हदीस मुबारक में, हदीस पाक के अंदर यह मजमून है, फरमाया अल्लाह खुला इख्तियार दे देंगे कि जिन 10 लोगों के सर पे तुम हाथ रख दोगे अल्लाह उन सबको बगैर हिसाब किताब जन्नत में भेज देगा। बता दो नाम लेके 10, देखें कितनी बड़ी अथॉरिटी हासिल हो रही। तो किसको नहीं शौक होना चाहिए इस मामले का, मियां औलाद को डॉक्टर और इंजीनियर बनाने पे फख्र नहीं करना चाहिए, बनाए कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन फख्र नहीं करना चाहिए क्योंकि वो सिर्फ हमारे काम दुनिया में आ सकते हैं, आखिरत में जाके हमें उनके डॉक्टर और इंजीनियर बनाने पे कोई जन्नत का वादा नहीं है। लेकिन अगर औलाद को हाफिज कुरान बना दिया, अल्लाह ने वादा फरमा रखा है कि ये अगर कहेगा तो जन्नत जरूर दे दूंगा। और हम और आप वहां पे पैसे भी जाये कर रहे हैं और उसके साथ सारे मामले चल रहे हैं। इसलिए इरादा करें सब इंशाल्लाह कि हमारी औलादों के अंदर एक न एक बच्चा हमारे घर में इंशाल्लाह हाफिज कुरान जरूर बनेगा। ये बड़ी काम की चीज है, बच्चे तो बन ही जाएंगे माशाल्लाह। अब जो आप बड़े हैं, बड़े हजरात हैं, अगर आप हजरात मेहनत करें और कोशिश करें, ये हिफ्ज़े कुरान ऐसी नेमत है कोई भी बंदा किसी भी उम्र में इसे हासिल कर सकता है, किसी भी उम्र में। और अब जो बात मैं बताने जा रहा हूं ये बात आप सुन करके हैरान रह जाएंगे कि ये जो तरीका मैं आपके सामने हिफ्ज़े कुरान का एक बताऊंगा, इस तरीके की बरकत से अल्लाह के फजलो करम से सैकड़ों लोगों ने कुरान पाक को हिफ्ज और याद कर लिए। अल्लाह ने अजीब बरकत रखी, तरीका सुनिए।
आपकी उम्र चाहे 30 साल हो, चाहे 40 साल हो, चाहे 50 साल हो, चाहे 60 और 70 साल हो, आप हिफ्ज कुरान से मायूस ना हो, आप सब भी आराम से हिफ्ज कर सकते हैं। तरीका देखें, कुरान पाक के अंदर कुल आयतों की तादाद जो मैंने अभी आपके सामने बताई कितनी है, 6666, ये कुरान पाक में आयतों की तादाद है। हमारे हजरत थानवी नंबर अल्लाह उमर कदू, आप सबने नाम सुना होगा हजरत थानवी, हजरत थानवी के खलीफा हजरत मौलाना अबरारुल हक साहब हरदोई के थे। हजरत ने यह अजीब तरीका बताया, हम तो जब कम उम्र थे बच्चे थे लेकिन हजरत से सुना था, भी याद आता है। हजरत ने कहा जो आदमी भी हिफ्ज कुरान करना चाहे वो ये मामूल बना ले कि मैं रोजाना सिर्फ एक आयत कुरान की याद करूंगा, सिर्फ एक आयत। देखें एक आयत, अब एक आयत याद करने में कुछ भी नहीं जाता, पता भी नहीं लगेगा आपको एक आयत याद हो जाएगी। मिसाल के तौर पे सूरह यासीन है, अब पहले दिन आपने याद करने का इरादा किया, पहले दिन का सबक क्या, यासीन, बस वो भी एक आयत, माशाल्लाह एक आयत के हाफिज हो गए। अगले दिन आया नंबर वल कुरआनिल हकीम, दो आयतें हो गई। तीसरा दिन आया इन्नका लमिनल मुरसलीन, तीन आयतें हो गई। अगर आप रोजाना ये सरस सब हजरा संजीदगी से गौर करें, रोजाना ज्यादा नहीं करना, सिर्फ एक आयत रोजाना याद करें, सिर्फ एक आयत कर लें। अल्लाह ने चाहा 6000 के करीब दिन जब हमारे गुजरेंगे उन दिनों के अंदर हम और आप क्या हो चुके होंगे, हाफिज कुरान हो चुके होंगे। और कई सौ आयतों तो वैसे ही याद है सबको माशाल्लाह, कई सौ आयते सूरह फातिहा याद है, आखिर की 30वें पारे की न जाने कितनी सूरतें याद है। तो बस 6000 के करीब आयात है जो हमारी याद होने से बाकी रह गई है। अगर रोजाना एक आयत के याद करने का मामूल बना ले तो इंशाल्लाह हर शख्स हाफिज कुरान हो सकता है इंशाल्लाह। अच्छा अगर दरमियान में ही चले गए, अल्लाह के यहां का बुलावा आ गया, और मान लीजिए हम एक एक आयत करके याद कर रहे थे, हमारे अकाबिरीन ने लिखा है कि अगर कोई शख्स हिफ्ज़े कुरान की नियत से कुरान पाक को रोजाना याद करना शुरू कर दे और दरमियान में उसका इंतकाल हो जाए, अल्लाह की रहमत से ये उम्मीद है अल्लाह उसका हशर हाफिजों में फरमाएगा। और आगे की बात मैं बताऊं, 3 साल पहले मैंने ये नुस्खा, नदीम कॉलोनी है आपके यहाँ पे सहारनपुर में, वहां पे एक मस्जिद में मेरा प्रोग्राम था, मैंने वहां पे ये बात जिक्र की कि अगर आदमी इस तरह से इत्तेमाम शुरू करे हाफिज कुरान हो सकता है। तो अभी मेरे पास एक बड़े मियाँ आए, उनकी उम्र इस वक्त में 74 साल, क्या उम्र 74 साल, कहने लगे मुफ्ती साहब जब आप बता करके आए थे मुझे शौक हो गया था और उसी वक्त से मैंने 3 साल पहले हिफ्ज कुरान रोजाना एक आयत याद कर रहा हूँ, जिस दिन याद हुई भी आयत आ जाती है उस दिन डबल कर लेता हूँ। कहने लगे कि इस वक्त मेरे 14 पारे हिफ्ज हो चुके, अभी 10-12 दिन पहले आके बताया। अल्लाह मेरा दिल खुश हो गया, मैंने कहा ये इबरत और हमारे लिए सबक हासिल करने वाले अफराद हैं, ये है नमूना, 74 साल की उम्र और 14 पारे हाफिज। मैंने कहा आपका मैं अगर आप बुरा ना माने तो कुरान सुनना चाहता हूं ताकि मुझे तसल्ली हो, खुशी हो कि चलिए इस पर अमल तो किया। तो उन्होंने कहा कि मुफ्ती साहब ऐसा वैसा मामला नहीं है, कहने लगे कि अल्लाह के फजल व करम से पुख्ता याद है, कहने लगे एक सवाल आप 14 पारे में कहीं से कर लीजिए, कहने लगे एक सवाल फिर मैं भी करूंगा आपसे, एक आप कर लीजिए एक मैं करूंगा। और मैंने उनसे कुरान के अंदर पूछा, जिस जगह से पूछा दरमियान रुकू से तिलावत कराई,
बिल्कुल बगैर गलती के 150 सुना दिया, कुछ नहीं करना पड़ता, सिर्फ रोजाना एक आयत, रोजाना एक आयत। और आसान सा तरीका है, आप सबसे पहले 30वां पारा याद कर लें, 30वें पारे के अंदर आपकी बहुत सारी आयतें हो जाएगी, क्योंकि छोटी छोटी आयतें। 30वां पारा याद करें, 30वां पारा याद करने के बाद कुछ खास खास सूरतें याद कर लें, जैसे यासीन शरीफ हो गई वो याद कर लें, सूरह रहमान याद कर लें, सूरह वाकिया याद कर लें, फिर उसके बाद में पहली तरफ से पहले पारे से शुरू कर लें। एक एक आयत हमारे नामे आमाल में आती जाएगी, अल्लाह ने चाहा बेपना फायदा होगा, और एक दिन अल्लाह वो लेकर के आएंगे कि हमारा नाम इंशाअल्लाह हाफिजों में शुमार हो जाएगा। और अगर नहीं भी आया और हमारा उससे पहले वक्त आ गया और हम दुनिया से चले गए, अल्लाह के यहाँ इंशाअल्लाह हुफाज में हमारा शुमार किया जाएगा। और हाफिजों के लिए अल्लाह ने जो वादे फरमाए हैं, अल्लाह की तौफीक रही तो इंशाअल्लाह वो तमाम फजीलतें हमें हासिल हो जाएंगी, करेंगे ना सब इंशाअल्लाह। रोजाना ये छोटा छोटा सा सबक है, छोटी छोटी सी बातें हैं, एक एक आयत को आप याद करते रहिए, रोजाना जितनी हो जाए उनको दोहरा लिया करिए, इंशाअल्लाह हिफ्ज कुरान 6000 दिनों में तो हमारा मुकम्मल हो ही जाएगा। ये बातें मैंने अर्ज कर दी है, आयत तो पढ़ी थी जिसमें तीन चीजें थी, पहली थी तिलावत कलामुल्लाह, दूसरी थी नमाज, तीसरी थी अल्लाह के रास्ते में खर्च। पहली चीज की वजाहत में काफी वक्त हो गया, आगे अल्लाह ने मुझे कभी तौफीक दी तो बाकी की जो दो बातें हैं इंशाअल्लाह उनकी भी तफसील से वजाहत करूंगा। लेकिन ये जो बातें आज तिलावत कलामुल्लाह के ताल्लुक से आई हैं, मेरे प्यारे भाई हम सब कोशिश करें कि हमारा अमल इन बातों के ऊपर हो जाना चाहिए। तो तीन बातें बताइए, क्या क्या बातें हैं, सबसे पहली बताई अल्लाह से तिजारत करने के लिए क्या पढ़े, कुरान की तिलावत। दूसरी चीज बताई क्या, नमाज कायम। तीसरी चीज अल्लाह के रास्ते में खर्च करना। पहली चीज के बारे में बताया, अल्लाह के कुरान की तिलावत का सबसे पहला हक ये है कि हम कुरान पाक को कैसे पढ़े, सुन्नत के मुताबिक, जोर से कहिए, और शर्म महसूस न करें, नूरानी कायदा लेकर के किसी हाफिज से सीखें और अपना कुरान सिखाए सुनाए, ताकि ये पता लग जाए कि हमारी तिलावत सुन्नत के मुताबिक हो रही है। करेंगे सब इंशाल्लाह इसकी फिक्र, हाँ कुरान को सुन्नत के मुताबिक। दूसरा काम मैंने आपके सामने बताया कि जब कुरान सुन्नत के मुताबिक हो जाए तो दूसरा काम यह करना है कि फिर रोजाना तिलावत का क्या बना लें, मामूल बनाए, क्या बनाएंगे, मामूल रोजाना का। और कम से कम जो मैंने कहा कि रोजाना हम कितनी तिलावत करेंगे, कितने रुकू, चार रुकू रोजाना पढ़ने का मामूल बना लें, पढ़ेंगे ना भाई सब इंशाअल्लाह, नाबा ना करना, कल से हम शुरू करें इंशाअल्लाह, और जिस दिन हमारी रूह निकले उस दिन तक हमारा ये मामूल जारी रहना चाहिए, बहुत सारा जखीरा इंशाअल्लाह मिलेगा, इसका जो नेकियां होंगी बेइंतहा हो जाएंगी। छोटा छोटा सा अमल हो, मेरे नबी ने फरमाया लेकिन पाबंदी के साथ हो, अल्लाह को बड़ा अच्छा लगता है, और बहुत ज्यादा हो लेकिन नावा हो जाए तो अल्लाह को पसंद नहीं आता। कंटिन्यू होना चाहिए, पाबंदी से होना चाहिए, तो चार रुकू कम अज कम। फिर बताया अपने घरों में एक न एक बच्चे को जरूर क्या बनाए, सब लोग हाफिज़ कुरान, एक बच्चा हमारी औलाद में, हमारी नस्लों के अंदर, हमारे घर के अंदर हाफिज़ कुरान जरूर होना चाहिए। चाहे आप उसे डॉक्टर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, मैं मना नहीं कर रहा, उनकी भी जरूरत है हमारी कौम को, और वो भी हमारी जरूरत की चीज है, लेकिन पहले अल्लाह का कुरान उसके सीने में उतार दो, ताकि जो फन वो पढ़े उसको फन के साथ साथ उसका ईमान और इस्लाम सीने में महफूज रहे। और जो बड़ी उम्र के हजरात हैं, अगर अल्लाह उनको भी तौफीक दे और शौक दे
तो उनके लिए भी मैंने आसान नुस्खा बताया कि वो हाफिज बनना चाहे तो वो भी बन सकते हैं। कुरान की कुल आयतों की तादाद कितनी बताई? 6,666। रोजाना कितनी आयतें याद करें? एक आयत। रोजाना सिर्फ एक आयत याद करें, इंशाल्लाह 6,000 दिनों के करीब में हम क्या बन जाएंगे? हाफिज कुरान हो जाएंगे। कोई मुश्किल नहीं, अल्लाह ने चाहा तो वो दिन अल्लाह जरूर लाएगा। और अगर नहीं भी आए वो दिन और हम रोजाना एक एक आयत याद करते रहे और अल्लाह के यहाँ से बुलावा आ गया, तो अल्लाह के यहाँ हमें किन की लिस्ट में उठाया जाएगा? हाफिजों की लिस्ट में इंशाल्लाह। अल्लाह के यहाँ हशर हाफिजों के साथ में होगा। अल्लाह से मेरी दुआ है, अल्लाह खुद मुझको भी और आप तमाम के तमाम हजरात को इन तमाम बातों के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हम सब के अंदर अमल का जज्बा अल्लाह रब्बुल इज्जत पैदा फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।